कि आप सिर्फ आउटडोर निकल जाओ, आप नेचर के जैसे करीब पहुँचोगे ना, नेचर कमाल की चीज़ है, वो सब कुछ बदल देती है। तो मुझे कल मेरे एक पुराने सवाल का आंसर मिला कि मैं कई बार ये इंटरव्यू में भी बोला हूँ कि मुझे पता नहीं पेड़ को देखना बहुत अच्छा लगता है और मैं 1 घंटे बैठ के एक पेड़ को देख सकता हूँ। और मेरे आस-पास के लोग बोलते हैं, यार इसको मिल क्या रहा है इसमें? और मुझे भी नहीं पता था आज तक कि मिल क्या रहा है उसमें। तो मुझे कल लगा कि अच्छा, ये नेचर से कनेक्ट होना शायद आपने जो बोला काम, कंपोज़, पीस, ये यही है कि शायद मैं नेचर से बड़ी खतरनाक रूप से कनेक्टेड हूँ।